इस लड़के को आज आईफोन गिफ्ट मिलने वाला है दोस्तों। ये लड़का बहुत गरीब है, लेकिन इसका दोस्त बहुत अमीर है। आज इस लड़के को इसका दोस्त चैलेंज करता है कि आज ऐसी पेंटिंग बनाओ जो रियल लगे, जिसको देखकर सब लोग डर जाएं। तो मैं तुमको आईफोन गिफ्ट करूंगा। तो देर किस बात की थी दोस्तों? ये लड़का भी आईफोन पाने के लिए पेंटिंग को बनाने लग जाता है। चलिए देखते हैं क्या बनाने वाला है ये लड़का। अरे बाप रे बाप, आगे जो हुआ उसको देखकर तो आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मुझे यह बताओ कि आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो कि अपने मोबाइल फोन से? अगर आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने 5 सच्चे मित्र को इस वीडियो को शेयर जरूर से कर दो और कमेंट में बताओ आपकी मम्मी का नाम क्या है बेटा। और दोस्तों, सचमुच में इस पेंटिंग को देखकर सब डर जा रहे थे और इस लड़के को इसका दोस्त आईफोन गिफ्ट में दे देता है।